नो थैंक यू। सो प्लीज। यार कोई कहानी पूरी करने की रिस्पांसिबिलिटी तुम्हारी नहीं है अंदर। किसकी? बस कर दो प्लीज। ना मैं तुम्हारी फर्स्ट चॉइस हूँ, ना तुम्हारे लिए बेस्ट चॉइस हूँ। तुम मेरी उंगली छोड़। मेरे से पूछोगे मैं हाँ क्यों दूंगी? नजरों में गिर जाऊंगी अंदर। इसकी फोटो पे हाथ लगाना बंद कर दीजिए। नहीं तो क्या करेगा? क्या कर लेगा तो? फिर थप्पड़ खाने आ जाऊंगा आपके घर। जुना पिक्चर आहे ना 1989 चा। डॉक्टर दिनेश, आप सरदर्द से परेशान लोगों को क्या सलाह देते हैं? सरदार दास को उस चाणक्य के पास जाने के लिए कोई रोक टोक नहीं होगी। अगले 2 दिनों तक मैं युद्ध अभ्यास शिविर में रहूंगा। जो आगे सम्राट। और तुम जानते हो ना, जब मैं लौटूं तो मुझे कैसा स्वागत चाहिए। आपको परिणाम मिल जाएगा सम्राट। सुना नहीं सेनापति जी, मुझे तुरंत चाणक्य के पास ले चलो। दाइवा, मैं चाहता हूँ कि आप उस दास पर अपनी पैनी दृष्टि बनाए रखें। जैसे ही आपको कोई महत्वपूर्ण जानकारी प्राप्त होगी, आप सीधा मुझे संपर्क करेंगी और किसी को नहीं। One of the most horror acts in the history of television.
औसत चलकर थी शनिवार रविवार बाबा पति सोनीता Presented by Patanjali Biscuit खाएंगे healthy India बनाएंगे। असम मसाला जिसका चाहिए है इलायची अदरक और लौंग का अनूठा स्वाद आजकल इस अपने मसाला जिसका चाय 125 रुपए में दावत देश की नई जड़ी बूटियां चुनो कश्मीरी केसरी पतंजलि स्पेशल चेवनास खाइए लोगों से लड़ने की कोई ताकत नहीं काय फोन चालू सत्य फोन जगह चार्जिंग होते फोन चार्जिंग खूप मुस्कुरा क्या दी? आपके साथ ना झुका क्या दी? इसका मतलब ये नहीं कि श्रीमती सपना दुबे मान गई और आपको माफ कर दी। अच्छा हमें बहुत काम है, हमें जाना है। चलो पिंकी दी, आप क्या कर रही हो? पिछले 8 महीने से आप जीजा जी का इंतजार कर रही थी कि वो आएंगे और आपको लेकर जाएंगे। अब जब वो आए तो आप ऐसा क्यों कर रही हो? अरे पिंकी, तुम नहीं चाहती मैरिज पॉलिटिक्स। अभी तो दिखाई है। अब मैं इन्हें तड़पाऊंगी, सारी मेहनतें करवाऊंगी, अपने सारे सस्ते करवाऊंगी, तब मर जाऊंगी। प्रणाम। जीतो ना बेटा अरे आप अभी गए नहीं? अरे जाइए ना। अच्छा चलो हम भी चलते हैं। सबका हम लोगों का हम लोगों को तो याकुल्ट लाइट विद रिड्यूस्ड शुगर। हर फंक्शन में आपकी इस अदा और ग्रेस के बारे में इतनी सारी बातें So order now on the Zomato app क्योंकि Zomato पहुंचा है खाना हर गली गली में। अगर हमें हैप्पी तक पहुंचना है ना तो हमें गुड्डू तक पहुंचना होगा गुड्डू कौन? हैप्पी के शौहर नहीं है यार, तुम फालतू समंदर हो गया। कौन सी वाली हैप्पी? और चुप, हम यहाँ सोच रहे हैं तू केबीसी खेले जा रहा है। ठीक है M Pictures HD3 Happy Cream Hard Challenge 24 February Sunday 1 p.m. on M Pictures HD. ये बुक रीइश्यू करनी है। तो उसे क्या पढ़ना चाहिए? आलू कॉफी कॉफी तो और टेकीला आज लिफ्ट में एक लड़की से मिलके लगा लाइफ की बेस्ट चॉइस मिल गई। रोती हुई लड़कियों से दूर भागता हूँ, पर तुम जब रोती हो तो I want to just kiss you. So can I? तुमसे मिले 27 से 9 घंटे हुए हैं, पर तुमने कोई जवाब नहीं दिया। So I guess no thank you. But कभी भी मूड बदले तो कॉल भी।
ऑन बांध के भागा है, तू क्या बोलने के लिए भागा? सॉरी आई लव यू। अरे थाम जरा। इस बार कड़ी पहन के बांधा। क्या जवाब देंगे सरकार? कहाँ गई अपडेट? बचा बोल के सिर्फ 10 मिनट का पैरोल दिया, उसके बाद सीधा अंदर। This time starts now.